Hey, y'all, come look at this. कुछ तो गड़बड़ है भैया, कुछ तो गड़बड़। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। ये गड़बड़ है बाबा। पर कमीनापन कहाँ से लाओगे? शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना।